एक बार इधर को घूमता है और एक बार उधर को घूमता है। तो जब घूमता है तो तभी सिर्फ लोड लेती है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जो वॉशिंग मशीन है वो डायरेक्ट हमारे सोलर से चल रही है। देखिए मेन का स्विच ऑफ है और ये जो वॉशिंग मशीन है वो डायरेक्ट सोलर चल रही है। देखिए 200 वाट का जो लोड है, ये देखिए 100 वाट ले रही है, कभी 200 वाट ले रही है। तो अब मैं इसको, जैसा कि आप देख रहे हैं, 13 वोल्ट और सोलर से आ रहे हैं। ये देखिए 22-23 एम्पीयर सोलर से आ रहे हैं। काफ़ी अच्छी धूप है और ये सब काफ़ी अच्छे तरीके से चल रहा है। तो 2 सोलर पैनल से 22 एम्पीयर आ रहे हैं और जो एक सोलर पैनल है उससे 10-11 एम्पीयर आ रहे होंगे। तो एक सेकंड आपको दिखा देते हैं सोलर पैनल को। ये देखिए, ये जो 2 सोलर पैनल लगे हुए हैं इससे 22 एम्पीयर आ रहे हैं।